ये वीडियो मेरी सिर्फ पाकिस्तानी दोस्तों के लिए है जो बंदे यूरोप से लव बर्ड की ब्रीड को इंपोर्ट करवाना चाहते हैं। तो मैं आपको बता दूं कि 10 यूरो का हम आपको जोड़ा देंगे, कोई भी किसी किस्म का भी कलर हो, लतीनो, रेड टेल। मैंने देखा है पाकिस्तान में बहुत से ब्रीडर ऐसे हैं जो इन्होंने जिसकी लव बर्ड की कीमत आसमानों को छू रही है। तो हमारे पास ये वाफर मकदार में मौजूद हैं, हमारे पास अलॉट ऑफ ब्रीड हैं। कोई भी कलर आप लेना चाहते हैं आपको तकरीबन 10 से 12 यूरो का जोड़ा हम देंगे, लेकिन बल्क में उठाना होगा। इसका सारा लीगल प्रोसेस मैं आपको बताऊंगा। बाय एयर हम कैसे शिप करते हैं और सेफ़ डिलीवरी है। इसके लिए आप मेरे यूट्यूब को सब्सक्राइब करें और बर्ड्स फॉर होम के पेज से मेरा आप नंबर ले सकते हैं, तो मज़ीद हम बात कर सकते हैं इस पर।